नमस्कार दोस्तों, आपको हमारे YouTube चैनल में स्वागत है। यह शख्स आपके सामने है। यह है ढाक वादक सावना महली, जो झारखंड के रांची जिले के चानो प्रखंड अंतर्गत एक गांव है मसमानो, वहां का निवासी है। ये बहुत अच्छा ढाक बजाता है। जैसे कि आपको ज्ञात होगा, शादी विवाह हो, पूजा पाठ हो या किसी की मृत्यु हो गई हो, वहाँ ढाक बाजा का नेक जोग करने में अहम योगदान होता है। ये अपने ढाक के मधुर आवाज़ से आपको अवगत कराएंगे। जैसे किसी का शादी विवाह होता है तो ढाक से तरह तरह का आवाज़ें बजाकर निकाली जाती है, जो मन मुग्ध कर देता है। जैसे शादी में माटी कोड़ने का अलग आवाज़ होता है, आंबा विवाह होता है तो उसकी अलग आवाज़ होती है, कलश स्थापना के समय अलग आवाज़ होती है, बारात परछने में ढाक बजाकर अलग आवाज़ निकाली जाती है। जब कन्या वर को शादी के समय मंडप में बैठाया जाता है तो वहाँ भी एक अलग ही आवाज़ सुनने को मिलता है। वहीं किसी को दुर्गा पूजा, छठ पूजा, गृह प्रवेश पूजा जैसे अनेक धार्मिक अनुष्ठान के समय अलग अलग आवाज़ें, ढाक की अलग अलग आवाज़ें हमारे मन को मनमुग्ध कर देती है। जहाँ किसी की मृत्यु हो जाती है, उस समय के भावुक क्षण में ढाक की आवाज़ हर किसी को व्याकुल कर देता है। इसी को पारी पारी से ये सावना महली बजाकर सुनाएंगे। यदि किसी व्यूअर को इनसे अपने धार्मिक अनुष्ठान हो या शादी विवाह हो या मरी हरी हो, अगर इस आवश्यकता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इनका नंबर दिया गया है, इनसे संपर्क कर ले। चला।